हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एंड्रॉइड हैकर्स के चैनल पे। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, यहाँ पर ब्रांड न्यू ऐप आ चुका है, बिल्कुल फ्रेश ऐप है, अभी तक आज ही ये लॉन्च हुआ है। तो दोस्तों इस ऐप का नाम है एनिमल रिंगटोन। इसके अंदर आप दिन का 7 से 8 रुपए काफी आसानी से कमा सकते हैं। वो चीज मैं आपको करके दिखाने वाला हूँ। और सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं, जो लोग ने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा दोस्तों कि प्लीज यहाँ पर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं यहाँ पर मेहनत करके नए नए ऐप्स लाता हूँ आपके लिए। आप लोग जो है, आपका काम क्या है, सिर्फ आपको सब्सक्राइब करना है। यहाँ पर रेड कलर की सब्सक्राइब की बटन आपको देखने को मिल जाएगी, रेड कलर में लिखा होगा सब्सक्राइब वीडियो के नीचे, उसको आप दबा दीजिए। और दबाने के बाद एक बेल आ जाएगा अचानक से, आपको उसको दबा देना है ताकि आपको जो है नोटिफिकेशन मिलता रहे जैसे जैसे मैं वीडियो डाल दूँ। ठीक है, तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, लिंक वगैरह मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, साथ ही साथ रेफर कोड वो भी मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और साइड में आपको रेफर कोड देखने को मिल रहा है, जो कि है 1 2 3 4 5। ठीक है, अगर आप किसी को नए नए ऐप चाहिए तो यहाँ पर आपको अपने चैनल के कंटेंट चाहिए तो फटाफट से आप जो है इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आपको ऐप मिलता रहे। मैं आपको बता दूं, ये ऐप जो है 100% जेन्युइन है। आपको इसके अंदर साइन अप करना पड़ेगा। साइन अप करने के लिए यहाँ पर किस तरीके से करना है वो सारी चीजें मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर मैंने पहले से साइन अप किया हुआ है, तो मैं आपको दिखाता हूँ किस तरीके से करना है। आपको सिंपली इस ऐप को डाउनलोड करना है लिंक के द्वारा, जो लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिए हुए है। आपको साइन अप के बटन पे दबा देना है। साइन अप के बटन पे दबाने के बाद आपको यहाँ पर यूजर नेम, मोबाइल नंबर, ईमेल एड्रेस, रेफर कोड और पासवर्ड डालना है। यूजर नेम कैसे डालना है, यहाँ पर जैसे मैं डाल देता हूँ, आप कुछ भी डाल सकते हैं। यहाँ पर मैं अपना यूजर नेम ATH डाल देता हूँ और यहाँ पर अपना फोन नंबर डाल देता हूँ। ईमेल एड्रेस आपको डाल देना, रेफर कोड आपको डालना है 1 2 3 4 5 और यहाँ पर पासवर्ड डालकर यहाँ पर आपको साइन अप पे क्लिक कर देना है। इतना मैं फटाफट से कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कितना आप एक दिन में कमा सकते हो और किस तरीके से कमाना है वो सारी चीजें। सबसे पहले तो मैं यहाँ पर साइन इन कर लेता हूँ। दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आपको करना क्या है वो मैं आपको समझा देता हूँ। आपको यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर अर्न डिटेल के अंदर जाता हूँ तो आप देखेंगे यहाँ पर मैंने अभी तक की अर्निंग जो यहाँ पर काम करके की है वो है 4.34 रुपीज की अर्निंग यहाँ से कर ली है। ठीक है, अभी मैं आपको दिखाता हूँ किस तरीके से आपको जो है यहाँ पर अर्निंग करनी है। आपको यहाँ पर पहले डॉक के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर जो है आपके सामने इंप्रेशन और क्लिक आ जाएंगे। यहाँ पर मैंने ये टास्क कंप्लीट कर लिया है, यहाँ पर इसके लिए कंप्लीट लिखकर आ रहा है, आप देख सकते हो कंप्लीट। तो आपको दूसरा टास्क करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर 25 इंप्रेशन है, यहाँ पर 25 इंप्रेशन है और एक क्लिक है। तो आपको इंप्रेशन कैसे करने हैं और क्लिक कैसे कंप्लीट, इंस्टॉल कैसे कंप्लीट करना है वो सारी चीजें मैं आपको बताने वाला हूँ। यहाँ पर इसी तरीके से आप देख सकते हो काफी सारे और एनिमल्स है और काफी सारे टास्क है। तो आप जो है एक टास्क से जितना कमाएंगे उसका आप 5-6 गुना कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर 5-6 टास्क और अवेलेबल है। सबसे पहले आपको यहाँ पर कोई भी एनिमल पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने एक ऐड आ जाएगा, ऐड को आपको सिंपली बैक कर देना है। उसके बाद आप एक आवाज सुनेंगे, सुन लिया आपने। तो आवाज सुनने के बाद जो है आपको इसको बैक कर देना है। बैक करने के बाद यहाँ पर गो बैक लिखा होगा और जैसे आप बैक करते हैं आपका एक इंप्रेशन यहाँ पर काउंट हो जाएगा 4। तो एक और मैं आपको कंप्लीट करके दिखा देता हूँ, आप देखेंगे किस तरीके से आपको यहाँ पर इंप्रेशन कंप्लीट करना है। आप देख सकते हो, आपने आवाज सुन लिया। तो इसी तरीके से यहाँ पर आवाज आएगी और आपको यहाँ पर वेट लिखा हुआ है, गो बैक लिखते ही यहाँ पर आपको बैक कर देना है। बैक करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर जो है आपके पास 5 रुपए इस तरीके से कलेक्ट हो जाएंगे। 5 इंप्रेशन इस तरीके से कलेक्ट हो जाएंगे। अभी आपको क्लिक कैसे कंप्लीट करना है वो मैं आपको समझा देता हूँ। यहाँ पर मैं सारे के सारे इंप्रेशन अभी कंप्लीट नहीं करूंगा, क्योंकि वीडियो काफी लंबा हो चुका है और लंबा हो जाएगा। तो मैं आपको समझा देता हूँ। आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पर कोई भी एनिमल पे क्लिक कीजिए जैसा हमेशा करते हैं। उसके बाद आपके सामने ऐड आ जाएगा, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो है आपको इसको क्या करना है, यहाँ पर वेट करना है, वेट नहीं करना है, क्लिक करना है और बैक आ जाना है। ऐड के ऊपर क्लिक करना है और बैक आके यहाँ पर गो बैक पे क्लिक कर देना है। इतना करते साथ ही आपका इंप्रेशन जो था वो यहाँ पर काउंट हो जाएगा। आप देख सकते हो यहाँ पर 6 इंप्रेशन हो गए और यहाँ पर अगर आप क्लिक करोगे तो आपके सामने जो है यहाँ पर क्लिक जो है आपका वो भी काउंट हो जाएगा। तो इसी तरीके से आप जो है यहाँ पर अर्निंग कर सकते हो और रिडीम किस तरीके से लगा सकते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। आपको बैलेंस ट्रांसफर पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको अपना मोबाइल नंबर और अपना अमाउंट यहाँ पर डालकर सबमिट पे क्लिक कर देना है। तो इतना आसान था, काफी अच्छा है। देख सकते हो अमाउंट जो है यहाँ पर 4.73 हो चुका है काफी आसानी से। तो यही था आज का हमारा है। थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो एंड प्लीज डू सब्सक्राइब द चैनल।